অম্বুবাসীক লৈ প্রস্তুতি তুঙ্গত উঠিছে শক্তিপীঠ কামাখ্যাত লক্ষাধিক ভক্তক আদৰিবলৈ সাজু হৈছে মন্দির পরিচালনা সমিতি আগন্তুক শক্তিপীঠ মা কামাখ্যাত 22 জুনৰ নিশা 2:30:42ৰ পৰা আৰম্ভ হ'ব প্রবৃত্তি জ্যোতিষশাস্ত্ৰ মতে আহাৰ মাহৰ মৃগশিৰা নক্ষত্ৰৰ 3 পদ পাৰ হোৱাৰ পাছত চতুৰ্থ পদত আদ্ৰা নক্ষত্ৰৰ প্ৰথম পদৰ ভিতৰত ধৰিত্ৰী দেৱী ঋতুমতী হয় আৰু এই সময়ছোৱাকে অম্বুবাসী বোলে অম্বুবাসীত দেৱীৰ মন্দিৰ 3 দিন বন্ধ থাকে এই সময়ছোৱাত দেৱীৰ পূজা দৰ্শন একোৱেই নহয় 3 দিনৰ পিছত চতুৰ্থ দিনা মন্দিৰ খোলে দেৱীৰ স্নান আৰু পূজা অৰ্চনা শেষ হোৱাৰ পাছতহে যাত্ৰীসকলে দেৱীক দৰ্শন কৰিব পাৰে সাধাৰণতে বছৰৰ আহাৰ মাহৰ 10 বা 11 তাৰিখৰ ভিতৰত অম্বুবাসীৰ যোগ পৰে এই উপলক্ষে সমগ্ৰ দেশৰ পৰা হেজাৰ হেজাৰ তীৰ্থযাত্ৰী কামাখ্যা দেৱীৰ মন্দিৰত উপস্থিত হয় আৰু দৰ্শকসকল অম্বুবাসীলৈ মাত্ৰ আছে 1 দিন বাকী আজি আমি উপস্থিত হৈছোঁ শক্তিপীঠ কামাখ্যা মাত য'ত আমি দেখিছোঁ লাখ লাখ ভক্তৰ আগমন ঘটিছে বতৰৰ প্ৰতি তেওঁলোকে কোনো কেৰেপ নকৰাকৈ তেওঁলোকে আগবাঢ়িছে নীলাচল পৰ্বতত মা কামাখ্যাক এবাৰ দৰ্শন কৰিবলৈ বহু আশাৰে বহু দূৰৰ দূৰৰ পৰা ভক্তসকল আহিছে তেওঁলোকে মা কামাখ্যাক লৈ বহু আশাবাদী তেওঁলোকৰ সকলো আশা সকলো সপোন সাৰ্থক হ'ব ইমান কষ্টৰে আহি যেতিয়া তেওঁলোকে কামাখ্যা মাৰ দৰ্শন কৰিব আৰু সেইকাৰণেই আজি আমাৰ কাৰণেও অতি বিশেষ দিন কাৰণ আজিৰ এই বিশেষ দিনটোত আমি তেওঁলোকৰ মনৰ কথা আমাৰ এই বিশেষ অনুষ্ঠানৰ জৰিয়তে আপোনালোকক জনাবলৈ চেষ্টা কৰিছোঁ মা কামাখ্যাৰ নাম লৈ আপোনালোক সকলোকে আমাৰ এই বিশেষ অনুষ্ঠানলৈ মই মনালিছাই স্বাগতম জনাইছোঁ কাৰণ দৰ্শকসকল পুনৰ আহিল অম্বুবাসী আৰু এই অম্বুবাসীতে সকলো আহি শৰণাপন্ন হৈছে শক্তিপীঠ মা কামাখ্যা কাষলৈ গতিকে এয়া দেখিছে এটা উদুলি মুদুলি পৰিৱেশ ভাৰতৰ বিভিন্ন প্ৰান্তৰ পৰা ভক্তপ্ৰাণ দৰ্শকসকল আহি উপস্থিত হৈছে কাৰণ তেওঁলোকৰ বহু বিশ্বাস আছে মা কামাখ্যাৰ ওপৰত আৰু আজি আমি এই ভক্তসকলৰ মনৰ কথা মা কামাখ্যা মন্দিৰৰ ভিতৰ চৰাত কেনেধৰণৰ প্ৰস্তুতি চলিছে এইবাৰ কেনেধৰণৰ নিয়ম নীতি নিৰ্ধাৰণ কৰা হৈছে এই সকলোখিনি লৈ মই আপোনালোকক দিব বিচাৰিছোঁ এক সুন্দৰ অনুষ্ঠান গতিকে আহক মাৰ নাম লৈ আমি প্ৰৱেশ কৰোঁ মা কামাখ্যাৰ শক্তিপীঠলৈ শক্তিপীঠলৈ প্ৰৱেশ কৰাৰ লগে লগে মই মোৰ সোঁহাতে দেখিলোঁ এটা খুব ধুনীয়াকৈ টেণ্ট এটা বনোৱা হৈছে যেতিয়া খবৰ ল'লোঁ গম পালোঁ যে এইটো VIP চেল হয় ইয়াত সকলোখিনি সা সুবিধা আছে গতিকে আপোনালোকক দেখুৱাব বিচাৰিছোঁ আৰু বিভিন্ন অভিজ্ঞতালৈ আমি প্ৰৱেশ কৰিলোঁ শক্তিপীঠ মা কামাখ্যাৰ শ্ৰীচৰণত আৰু এয়া চাওক উদুলি মুদুলি এটা পৰিৱেশ বিভিন্ন ঠাইৰ ভক্ত আহিছে মই প্ৰত্যেকবাৰে কৈছোঁ এতিয়া আমি মা কামাখ্যাৰ শ্ৰীচৰণলৈ আগবাঢ়িছোঁ हे नाद रूपिणी जगन माता ई कारी कल्याणी ई कारी प्रतिपालिका ई कारी महामाया दुख विनाशनी बिंदु याची ते बंदो सत्तम मया इकारा से उवाची अस्थारे को प्रकृत उच्चते महामाया ई शब्दो नाद यहाँ मैं कई वर्षों से आ रहा हूँ माँ भगवती की कृपा से एक बार ऐसे सुना और हमारे मन में इच्छा हुई तो जब इच्छा हुई तो हमने चाहा कि भगवती कृपा करो लेकिन आ नहीं पाता था एक बार चला तो हमारा ट्रेन नहीं मिल पाई
तो ये हुआ कि भाई माता जी नहीं बुलाई, लेकिन बोले नहीं अगर आपने चला है, आपने इच्छा किया तो माता जी ज़रूर बुलाएंगी। और फिर मैं दूसरी ट्रेन पकड़ के माता जी के पास आया, और एक बार तो मैं ट्रेन से आया लेकिन इतनी अनुकंपा, यहाँ इतनी अनुभूति हुई, यहाँ इतना आनंद आया, इतना अलौकिक शक्तियों का हमको माने अनुभव हुआ कि मैं उस बार से फ्लाइट की टिकट हमको मिलने लगी। और जब भी मैं आता हूँ तो फ्लाइट से, और जब भी मैं जाता हूँ फ्लाइट से, हमने क्योंकि जब आए तो हमारे कुछ नियम थे तो उसमें ट्रेन में इतनी व्यवस्था नहीं हो पाती थी, तो माता जी से मैं कहा कि भाई बहुत समय लगता है, माता जी ने उस बार से ऐसी व्यवस्था किया, हर बार फ्लाइट की व्यवस्था करती हैं, हाँ सुंदर से सुंदर हमारी यहाँ रहनी व्यवस्था करती हैं, हमने कभी बुकिंग नहीं करते हैं। और कोई ना कोई भक्त आ करके, माता जी का एक भक्त है अशोक सिंगल, हम इस बार कोई बुकिंग नहीं किए, उन्होंने उनसे बात किए तो बोले महाराज जी आ जाइए, मैं वहाँ तो कोई बुकिंग करने की ज़रूरत नहीं है, यहाँ सारी व्यवस्था है। और यह नीलाचल आमी कामाख्या धाम आमार जी यात्रा, ये यात्रा विभिन्न अभिज्ञता लै पे मैं आपको सम्मुख यह अनुष्ठानी उपस्थापन कर चेस्ा कर देखी से सको भारत विभिन्न प्रानर से भक्त प्राण और मोर आसे हर हर महादेव लगते गौरी और आम एने पा सचाक बड़ भल लगे। इतना आम हर हर महादेव कथ पाती चेस्ा करम कथाए আমাদের ঘর হচ্ছে আগরতলা ত্রিপুরা। ত্রিপুরা থেকে? হ্যাঁ ত্রিপুরা থেকে এসেছি আমি। কখন আছি? আমি এসেছি পরশুদিন, তো আজকে ওটকে হোটেলে বুক করেছি, হোটেলে আমরা থাকবো থেকে, তো এখন মার এখানে জায়গা পাইছি তো মার এখানে আজকে থাকবো, তো হোটেলও এত টাকা দিয়ে আমরা তো পারবো না, না এতদিন থাকবো তাই এখানে এখন থাকবো, মার এখানে থাকবো, হোটেল ছেড়ে দিয়েছে আর কি। কেসে ইয়ে সোচা ইয়ে আপ লোগ নে কি আম শিব পার্বতী কেসে সোচা কেসে সোচা জো हम छोटा से मेरा साल अभी मेरा उम्र है 22 साल, जब मेरा उम्र मेरा 7-8 साल का था तब से मैं महादेव का रूप में धारण करता हूँ, तो जब मैं जन्म हुआ ना महादेव का जोटा लेके मैंने जन्म हुआ हूँ। ठीक है ठीक है, मैं महादेव का बहुत भक्त हूँ, मेरे घर में महादेव का भक्ति हमेशा बरकरार रहेगा, इतना ही और क्या। अरे आसिले महादेव और माँ पार्वती रूप धारण कर प्रत्येक बसरे आए और भल लगे शिव भक्त है लगते जी जन पार्वती रूप धारण कर सचाक एने विषय समूह सको जानवे चाल आशा अम्बुबासी रही थके विभिन्न जन आउल संगीत बाउल गीत परिवेशन करे एता आमी बाउल गीतर बाबे तेलुकक एकतारा बजाय आसे आमी बाउल गीतर बाबे तेलुकक अनुरोध करिलो। तो ए आमरा आइसेछि मायेर मंदिरे, आमरा प्रत्येक बछरे आसि एई दर्शने, ताई आबारो एसेछि आमरा अनेक भक्तबिंदु, ताई आमरा एई रास्ता बसे एकटी मायेर गान आमरा करछि, आपनारा सेई गानटी शुनुन। काली तलाय बसे मोरा काली मातार गुण गाय, काली तलाय बसे मोरा काली मातार गुण गाय, आर बसे प्रेमानंदे आर बसे प्रेमानंदे सुरार माझे सुदा खायो से सुरार माझे। मैं हरियाणा बिहानी से आई हूँ और माँ का 10 साल बाद मेरा दर्शन हुआ है। हाँ 10 साल बाद मेरा दर्शन हुआ है और मेरे बच्चे ने मेरा दर्शन करवाया है, मुझे बहुत अच्छा लगा और मैं मेरी मैया ही मेरे को सब कुछ दिया है। मैं आज से 35 साल पहले माँ के दरबार में आके मैंने मांगी थी मन्नती, मेरे संतान नहीं है, 3 लड़का होके गुजर गया था और लोग मेरे को कहता था इसको छोड़ दो दूसरा शादी कर फैलो, लेकिन मैया ने आशीष दिया, मेरा बच्चा भी हुआ, मेरी लड़की भी हुई, सब यहाँ आसाम में पढ़े आसाम में पैदा हुए और मैंने देश में शादी करवाई मेरे बच्चों की। हाँ तो मैया ने मेरा सब कुछ दिया, मेरे को कपड़ा लत्ता रोटी मकान सब कुछ दिया माँ ने, मेरे को माँ ने हर चीज़ भर भर के दिया है और मैं हमेशा माँ से ये प्रार्थना करूँ मेरे भाई बहन मेरे पुत्र जितने भी हो भारतवर्ष के, माँ से मांगो तुम्हारी झोली खाली नहीं रहेगी, भर के देगी मैया। मेरी माँ कमाख्या का ये आश्रय है, जो आएगा रात में भूखा सोएगा लेकिन सवेरे उठते समय उसको अन्न मिलेगा,
रात में भूखा नहीं सोएगा, सुबेरे उड़ता ही धंधा करे बोले नहीं है। ये है माँ कामाख्या का स्थान। मैं मेरी मैया का कोटि कोटि नमन करती हूँ मेरी माँ को। मैंने इधर आए हैं लेकिन रहने खाने के सुविधा वैसे नहीं देखते हैं इधर, लेकिन बनाया पांडव घाट आर स्टेशन में उधर बताया, लेकिन उधर हम लोग के सुविधा ठीक से नहीं मिलते हैं, इसलिए हम लोग इधर उधर घूम घाम के नीचे तरफ जा रहे हैं। अभी उधर ही कोई जगह ठेका लेने पड़ेगा हम लोग के। माँ के धाम में आके एक माँ संतान रूप में से दान किया 100 रुपया, माँ के तरफ से हम धन्यवाद देते हैं। माँ कृपा करे उसको भला हो, और भी भला हो, या और भी आना चाहिए इसको इधर। जय माँ कामाख्या देवी की। हम लोग कल ही आया इधर, कल आके रहा स्टेशन में, भूतनाथ गया, भूतनाथ में जगह नहीं मिला वैसे सुविधा, घूम घाम के चले गया उधर स्टेशन, स्टेशन में हम फकम रह गया, फिर आज उठा, पहले उठ के भुवनेश्वरी गया। दर्शक इगे आमार ये विशेष अनुषान मैं विदाय लयसे शक्तिपीठ कामाख्यार अम्बुबासी मेला सम्पर्क विभिन्न धरण अभिज्ञता मैं पाई और सभी अभिज्ञता आसलते अपना बुटलो बहु साधु सन्तक लग पाल और कथा समूह गम पा सचाक अभिभूत हो इमानी माहत्व आज आम जानू आम इते जन्म हो मा कामाख्यार सकोख कथा आम जानू कि इन दूर दूर से केवल मा कामाख्यक एपाक चाहिए और आशीष लबले कैसो सचाकये आम एने ठाई आसो जी ठाई सचाक मा कामाख्यार कारण आम सकुए धने धने उपचि पड़ी आम सकोरे भल हक सभी मा कामाख्यार आशीर्वाद विचार आशा करूँ मोर यह अनुषान दिशा अपना सकोए भल पाले।